Hello everyone, I'm Arvind Soni from ABPS Rehla. Today I'm going to start fourth chapter from Literature Reader, Springtime a la Carte, Part 1, written by O. Henry. Okay children, let's move on the main content of this chapter. Chapter 4, Springtime a la Carte. It was a day in March. Never been a story this way. When you write one, no opening could possibly be worse. It is unimaginative, flat and dry. But in this instance, it can be allowed as the following paragraph, which should have started the story, is too wild to be thrown in the face of an unprepared reader. Sara was crying over the menu card. Look here. She was the main character of this chapter. Here, the writer start the story in March. It was a day in March. Never being a story. Being a story means जब हम कोई story शुरू करते हैं. This way, when you write one. No opening could possibly be worse. मतलब उसकी जो शुरुआत है, यानी जो स्टोरी लिखने की शुरुआत है, वो इतना बुरा नहीं हो सकता. It is unimaginative, flat and dry. Unimaginative, it means अकल्पनीय, मतलब जिसका कल्पना हम नहीं कर सकते हैं. Flat and dry means completely bored, नीरस जिसको बोलते हैं. But in this instance, particular example or case. जो एग्जाम्पल यहां पर दिया गया है वो इसी के बारे में है. इट कैन बी अलाउड एज द फॉलोइंग पैराग्राफ वी शुड हैव स्टार्टेड द स्टोरी इट इज टू वाइल्ड टू बी थ्रोन इन द फेस ऑफ एन अनप्रिपेयर्ड रीडर. अनप्रिपेयर्ड रीडर मीन्स जो रीडर पढ़ने को तैयार ना हो, बस उनके पास ये स्टोरी उनके सामने फेंक दी गई हो. सारा वॉज क्राइंग ओवर द मेन्यू कार्ड. लुक हियर. And she was crying over the menu card. Why? Let's see in the next piece. To explain this, you were allowed to guess that oysters were all over, or that she had ordered onions, or that she had just come from the cinema. These are the guesses. If anybody was crying in front of you, तो आप guess करते हो ना कि क्या हो सकता है. Something happened bad. But since all your guesses are wrong, you will please let the story continue. जो भी आपकी guesses हैं वो सारा का सारा wrong है कि oysters were all over. Second, she had ordered onions. And third, she had just come from the cinema. These are the guesses and all guesses were wrong. So you will please let the story continue. आप स्टोरी को कंटिन्यू मतलब जारी रहने दें, मतलब आगे आप देखो कि कैसे और क्यों ये जो सिचुएशन है सारा के सामने वो कैसे आई. द जेंटलमैन हु सेड दैट द वर्ड वॉज एन ऑस्टर विच ही वुड ओपन विथ हिज सोर्ड बिकम मोर फेमस देन ही डिजर्व्ड. इन दिस पैराग्राफ अ जेंटलमैन कोई सज्जन व्यक्ति ने कहा कि द वर्ड वॉज एन ऑस्टर विच ही वुड ओपन, मतलब पूरी जो वर्ड है वो एक ऑस्टर के समान है और इस ऑस्टर को मैं अपने ओपन विथ हिज सोर्ड बिकम मोर फेमस देन ही डिजर्व. और अपने सोर्ड से उसने ओपन किया और जितना उसको फेमस होना चाहिए था उससे ज्यादा ही उसको फेम मिला. इट इज नॉट डिफिकल्ट टू ओपन एन ऑस्टर विथ अ सोर्ड. डेफिनेटली ऑस्टर को सोर्ड से ओपन करने में कोई परेशानी नहीं है, कोई मुश्किल काम नहीं है. बट Did you ever notice anyone try to open it with a typewriter? पर क्या आपको पता है कि अगर इसे टाइपराइटर से ओपन किया जाए तो ये अमेजिंग होगा. Sarah had managed to open the word a little with a typewriter. Sarah ने कोशिश की कि अपने टाइपराइटर से वर्ड को थोड़ा ओपन करने की, एंड
she had succeed. How? Let's see. She was a freelance typewriter. Freelance means temporary. And conversed for odd jobs of copying. Canvas means looking for. Job ke liye wo search job search kar rahi thi. Aur kis tarah ka job? For odd jobs of copying. Kisi cheez ki copy karne ki. Yani wo usme expert thi. The greatest success of Sara's battle with the word was the arrangement that she made with Sullenberg's home restaurant. Aur jo Sara ka keh liye sabse badi ladai thi. सबसे बड़ी लड़ाई में जो उसने सक्सेस वो सक्सीड हुई वो था सिलेनबर्ग्स का होम रेस्टोरेंट और वहां की अरेंजमेंट कि वहां के जो अरेंजमेंट था उसको ठीक उसने किया. दिस इज द बिग बैटल फॉर सारा. द रेस्टोरेंट वॉज नेक्स्ट ओल्ड रेड ब्रिक बिल्डिंग इन विच सी हैड अ रूम, जिसमें उसने अपना रूम ले रखा था. यानी वो रेस्टोरेंट के ठीक बगल में था. वन इवनिंग आफ्टर डाइनिंग एट सिलेनबर्ग्स सारा टुक द मेनू अवे विथ हर. इट मीन्स एक शाम जब उसने सारा ने डिनर किया तो आफ्टर डिनर वो एक मेन्यू कार्ड अपने साथ उठा ली. इट वॉज रिटेन इन ऑलमोस्ट अनरीडेबल हैंड राइटिंग, नीदर इंग्लिश नॉर जर्मन. और वो जो मेन्यू था वो बिल्कुल हैंड रिटेन था, मतलब हाथ से लिखा हुआ मेन्यू कार्ड था. जबकि जनरली आप कभी भी रेस्टोरेंट या कहीं जाइए तो आपको मेन्यू जो होता है वो टाइप्ड मिलता है, बट यहाँ जस्ट अपोजिट था. और हैंड रिटन था और राइटिंग भी बहुत ही कह लीजिए अनरीडेबल. रीडेबल मीन्स पढ़ नहीं सकते थे. नीदर इंग्लिश नॉर जर्मन. और वो समझ में आ रहा था कि वो इंग्लिश है कि जर्मन है. एंड इट वॉज सो डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड दैट इफ यू वर नॉट केयरफुल यू बिगन विद द डेजर्ट एंड एंडेड विद द सूप. और अगर आपने थोड़ी भी सावधानी नहीं बरती तो हो सकता है कि जो आपका मील है वो डेजर्ट से स्टार्ट हो और सूप पे खत्म हो. जनरली जब हम कहीं ऑर्डर करते हैं खाने के लिए या कहीं रेस्टोरेंट में जाते हैं तो सबसे पहले हम सूप ऑर्डर करते हैं और आफ्टर डिनर और लंच वी कैन ऑर्डर सम डेजर्ट, मतलब लास्ट में हम स्वीट खाते हैं. बट ऐसा नहीं है. यहाँ पे करिए, अगर आप थोड़ा सा भी सावधानी आपने सावधानी नहीं बरती तो हो सकता है कि आप डेजर्ट से स्टार्ट करें और सूप से आपकी खाने का एंडिंग हो, जो कि जस्ट अपोजिट हुआ. The next day, Sara showed Sullenberg a beautifully typed written menu with everything listed in right and proper place. यानी जो मेन्यू कार्ड सारा लेकर गई थी हैंड रिटन, उसको उसने अपने टाइपराइटर से टाइप किया और everything in proper way, और सब उसने अरेंज कर दिया. Everything from the appetizers to the word at the bottom, not responsible for overcoats and umbrella. Appetizers means स्नैक्स. यानी सारा कुछ मेन्यू में डिस्क्राइब था और लास्ट में बॉटम में क्या था, नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर ओवरकोट्स एंड अम्ब्रेला. जनरली जब लोग रेस्टोरेंट में जाते हैं तो अपना ओवरकोट और अम्ब्रेला छोड़ देते हैं और बाद में वो क्लेम करते हैं कि मैंने कल अपना ओवरकोट या अम्ब्रेला छोड़ दिया था. तो वो भी उसमें मेंशन था कि नॉट रिस्पॉन्सिबल, मतलब रेस्टोरेंट की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होगी, आप अपने सामान की सुरक्षा स्वयं करें, जस्ट लाइक अ रेलवे स्टेशन. Sullenberg's was very pleased. Sullenberg's अब उस मेन्यू को देखकर वो खुश हो गए. Before Sara left him, he had made an agreement with her. और जैसे ही सारा वहां से जाने के लिए हुई, he had made an agreement with her. She would provide typewritten menu for the 21 tables in the restaurant. And Sullenberg's gave order to Sara to type 21 menu card for all 21 tables, a new one for each day's dinner and new ones for breakfast and lunch as often as there were changes in the food or as neatness made necessary. Yani pratidin ke hisab se uska menu card wo design karegi aur type karegi aur usko मेनू भी आप देखते हो कि थोड़ी देर के बाद वो डर्टी हो जाते हैं, गंदे हो जाते हैं, तो उसको वो मेंटेन करेगी, मैनेज करेगी. इन रिटर्न फॉर दिस सिलेनबर्ग्स वुड सेंड 3 मील्स अ डे टू साराज रूम. और इसके बदले में सारा को कोई पैसे नहीं मिलेंगे, बट सिलेनबर्ग्स वुड सेंड 3 मील्स अ डे, मैंने दिन का एक दिन का जो भी दिन और रात मिला करके 3 टाइम उसे मील्स यानी भोजन सिलेनबर्ग्स दिया करेंगे उस टाइप मेनू टाइप करने के एवज में. एंड
send her also each afternoon a list in pencil or the foods that were planned for Sirenberg's customers on the next day. और each afternoon यानी प्रत्येक afternoon को वो एक pencil से लिखा हुआ list देंगे जो कि उसे type करना होगा अपने customers के लिए. Both were satisfied with the agreement. Sirenberg's guest now knew what the food they ate was called, but if its nature sometimes puzzled them. Sometimes puzzled them, यानी अब जो Sirenberg's के जो कस्टमर हैं, यानी जो उस रेस्टोरेंट में आते थे वे क्या खा रहे हैं उनको पता चलने लगा. हालांकि कभी कभी उनको कंफ्यूजन होता था, पजल्ड समटाइम्स पजल्ड देम, उनके टेस्ट को लेकर के उनको थोड़ा कंफ्यूजन होता था कि कुछ लिखा है और उसका टेस्ट कुछ और है इस तरह का. एंड हियर बोथ वर सेटिस्फाइड विद द एग्रीमेंट, और दोनों अपने एग्रीमेंट से खुश थे, यानी सारा को भी कोई प्रॉब्लम नहीं था और Sirenberg's को भी प्रॉब्लम नहीं था. एंड सारा हैड फूड ड्यूरिंग अ कोल्ड विंटर विच वॉज द मेन थिंग्स फॉर हर, और अब सारा को उस कोल्ड विंटर में तीन टाइम भोजन मिलने लगा जो कि सारा की समय सबसे बड़ी नीड थी. एंड देन द कैलेंडर अनाउंस्ड इट वॉज स्प्रिंग, बट इट वॉज नॉट स्प्रिंग. कम्स वेन इट्स कम्स, द फ्रोजन स्नो ऑफ जनवरी स्टिल ले हार्ड आउटसाइड, म्यूजिशियन स्टिल प्लेड इन द गुड ऑल्ड समर टाइम्स विद द एक्सप्रेशन एंड डिटर्मिनेशन विद विच दे हैड प्लेड इन द डिसेंबर. द सिटी वॉज स्टिल इन द क्लचेज ऑफ विंटर. After that, the calendar announced. Calendar ने announce करना शुरू कर दिया. But calendar, it is not possible. Calendar कैसे बोलेगा? It was spring, but it was not. उसने कहा कि ये spring है, लेकिन वास्तव में spring नहीं था. Spring comes when it comes. Spring तो तभी आएगा जब उसे आना होगा. ऐसा नहीं है कि समय से पहले spring आ जाएगा. The frozen snows of January still lay hard outside. जो जनवरी का मौसम था और स्प्रिंग मार्च में आता है, तो जनवरी की जो ठंड थी वो बिल्कुल बाहर अभी पूरी तरह से ले हार्ड आउटसाइड, यानी बाहर पूरी तरह से ठंड थी. म्यूजिशियन स्टिल प्लेड इन द गुड ऑल्ड समर टाइम विद एक्सप्रेशन एंड डिटर्मिनेशन विद विच दे प्लेड इन दिसंबर. और जो म्यूजिशियन थे वो वैसे ही उनका एक्सप्रेशन जो था, यानी जो म्यूजिक प्ले कर रहे थे वो ठीक उसी तरह से प्ले कर रहे थे जैसे कि उन्होंने दिसंबर में किया करते थे. यानी ठंड थी अभी. द सिटी वॉज स्टिल इन द क्लचेज, क्लचेज मीन्स होता है पकड़, चंगुल कह लीजिए, ऑफ विंटर. जो शहर था वो पूरी तरह से विंटर के चंगुल में था, यानी चारों तरफ कड़ाके की ठंड थी. वन आफ्टरनून सारा शिवर्ड इन हर बेडरूम. शिवर्ड मीन्स कांपना. सी हैड नो वर्क टू डू एक्सेप्ट Sirenberg's मेन्यू. उसके पास कोई दूसरा वर्क नहीं था सिर्फ Sirenberg's के मेन्यू को टाइप करने के अलावा. सारा सेट इन हर स्क्वीकी रॉकिंग चेयर एंड लुक्ड आउट ऑफ द विंडो. स्क्वीकी रॉकिंग चेयर एक तरह का चेयर होता है जो थोड़ा आवाज करता है, जब उस पर आप थोड़ा रोल करेंगे या हिलिंग बोलेंगे तो थोड़ा सा उसमें से स्क्वीकी आवाज आता है. एंड लुक्ड आउट ऑफ द विंडो, और विंडो से बाहर वो देखती है. द कैलेंडर ऑन द वॉल केप्ट क्राइंग टू हर, स्प्रिंग टाइम इज हियर सारा, स्प्रिंग टाइम इज हियर. आई टेल यू, लुक एट मी सारा, माई फिगर सो इट. यू हैव गॉट अ नीट फिगर योर सेल्फ सारा, अ नाइस स्प्रिंग टाइम फिगर. वाई डू यू लुक आउट द विंडो सो सैडली. हियर जो कैलेंडर है वो सारा से ये कह रहा है कि आप स्प्रिंग टाइम आ गया सारा, तुम इंजॉय करो इस चीज को. बिकॉज जो लास्ट ईयर, मतलब लास्ट ईयर सारा ने एक हैप्पी टाइम स्पेंड किया था अपने जब वो गांव गई थी, तो वो उसकी याद दिला रहा है. ये उसके दिमाग में आ रहा है कि स्प्रिंग टाइम में किसी ने कुछ उससे वादा किया था. स्प्रिंग टाइम इज हियर, स्प्रिंग टाइम इज हियर. आई टेल यू, मैं तुमसे कह रहा हूं, लुक एट मी, मेरी तरफ देखो सारा, माई फिगर सो इट सारा, जो मेरा फिगर है उसे दिखा रहा है. यू हैव गॉट अ नीट फिगर योर सेल्फ सारा, नाइस स्प्रिंग टाइम फिगर. क्योंकि सारा के पास एक नाइस स्प्रिंग टाइम फिगर, यानी एक अच्छी याद थी स्प्रिंग टाइम की. वो क्या है आगे हम देखेंगे. व्हाई डू लुक आउट द विंडो सो सैडली, तुम खिड़की से बाहर इतना उदास हो क्यों देख रही हो. व्हाट इज द रीजन बिहाइंड इट.
Sara's room was at the back of the house. Looking out of the window, she could see the windowless brick wall of the box factory on the next street. But she thought of grassy lanes shaded with cherry trees and bordered with raspberry bushes and roses. Sara's room was at the back of the house. Looking out of the window, she could see the windowless brick wall of the box factory on the next street. सारा का रूम ठीक उस घर के पीछे था जहां से वो खिड़की से बाहर वो देख रही थी विंडोलेस ब्रिक वॉल, यानी उस वॉल में विंडो नहीं थी, विंडोलेस ब्रिक वॉल ऑफ द बॉक्स फैक्ट्री ऑन द नेक्स्ट स्ट्रीट। नेक्स्ट स्ट्रीट का मतलब घर से बस अगली सड़क के पार वो बॉक्स फैक्ट्री थी। बट सी थॉट ऑफ ग्रासी लेन्स शेडेड विथ चेरी ट्रीज एंड बॉर्डर्ड विथ रेसबेरी बुशेस एंड रोजेस। बट उसका ध्यान जो है वो उसके बगल में एक ग्रासी लेन पर, जो जिसमें चारों तरफ सेडेड विथ चेरी ट्रीज एंड बॉर्डर विथ रेसबेरी, इट्स अ काइंड ऑफ फ्रूट रेसबेरी चेरी ट्री एंड बुशेस एंड रोज। यानी उसका ध्यान उस ब्रिक वॉल की तरफ, ब्रिक वॉल जो विंडोलेस थी उधर नहीं गया, बल्कि उसका ध्यान इधर हरियाली की तरफ गया। In the summer of last year, Sara had gone into the country and fallen in love with a farmer. This is the second event of this chapter. First event क्या था? Sara jobless थी, उसे job चाहिए था, उसे 3 time भोजन की आवश्यकता थी. That's why she worked in a Syrian works restaurant. Second one is Sara fall in love with a farmer. इन द समर यानी लास्ट ईयर समर सीजन में सारा हैड गॉन इन टू द कंट्री, अपने गांव गई थी एंड फॉलन इन लव विथ अ फार्मर, और वहां उसने उसे एक फार्मर से प्यार हो गया। इन राइटिंग अ स्टोरी नेवर हार्क बैक लाइक दिस, इट इज बैड आर्ट एंड डिस्ट्रॉयज इंटरेस्ट, लेट इट गो फॉरवर्ड। हियर नरेटर एडवाइज दैट इन राइटिंग ए स्टोरी, जब आप एक स्टोरी लिख रहे हो, नेवर हार्क बैक लाइक दिस, इस तरह से पीछे की कोई घटना को सामने मत लाइए। इट इज बैड आर्ट एंड डिस्ट्रॉयज इंटरेस्ट, यानी इस तरह की जो स्टोरी है वो अच्छी कला नहीं मानी जाती है और ये इंटरेस्ट को डिस्ट्रॉय करती है। लेट इट गो फॉरवर्ड, लेट इट गो फॉरवर्ड, हम इसे कंटिन्यू करते हैं। सारा स्टेड 2 weeks एट द सनी ब्रुक फार्म। There she learned to love old farmer Franklin's son Walter. सारा 2 सप्ताह तक सनी ब्रुक फॉर्म में रुकी और वहां उनको फ्रैंकलिन के सन वॉल्टर से प्यार हो गया। Farmers have been loved and married in less time. Generally, we can know farmer जो होते हैं उनकी शादी बहुत जल्दी हो जाती है, बहुत कम समय में ही उनकी शादी हो जाती है। But young Walter was a modern farmer. He even had a telephone in the building where he milked the cows and was very knowledgeable. But Walter ke saath just opposite tha, because Walter was a very modern farmer, just like you can see in the picture. It is not looking as a farmer. Lag raha kahin se ek jo farmer ki image hamare dimag mein hoti hai ki wo ek bahut less kapde dhoti wagera pehna rehta hai, sir pe gamcha liya hota hai. These types of farmer we have to imagine, but here Walter को देखने से लग रहा है कि he was a gentleman. तो क्या कहता है? But young Walter was modern farmer. He even had a telephone in the building where he milked the cow. Milked the cow means जहां पर गाय के दूध निकाले जाते हैं, it means गौशाला। गौशाला में उसके पास फोन था and was very knowledgeable. और उसे farming और बाकी चीजों की ज्ञान बहुत ज्यादा थी। It was in the shaded and raspberried lane the Walter had won her. देखिए वही रसवरी जो अभी अपने विंडो से वो बाहर देख रही है, तो उसे यही रिमाइंड आ रहा है कि लास्ट ईयर मेरे साथ क्या हुआ था। तो उसे भी वो अपने सुनहरी यादों में खो गई, और जहां पर रसवरी लेन एंड वॉल्टर हैड वन हर, और जहां पर वॉल्टर ने उसके दिल को जीता था। एंड टूगेदर दे हैड सेट एंड वोवन अ क्राउन ऑफ डेंडेलियन फॉर हर हेयर। Look here in the image,
सिर पे आपको एक क्राउन दिख रहा होगा, ये डेंडेलियन काइंड ऑफ फ्लावर, जो सरसों के फूल को हम बोल सकते हैं, और पीले कलर के किसी भी फूल से उसने एक क्राउन बनाया उसके सिर के लिए. ही हैड प्रेज्ड द इफेक्ट ऑफ येलो फ्लावर्स अगेंस्ट हर ब्राउन हेयर. वाल्टर यहाँ पर जो येलो फ्लावर्स हैं उसके उसकी प्रेज मीन्स प्रशंसा की. एंड सी हैड लेफ्ट द फ्लावर, और उन फ्लावर्स को छोड़ करके देयर वॉक्ड देयर एंड वॉक्ड बैक टू द हाउस स्विंगिंग हर हैट इन हर हैंड्स. स्विंगिंग हर हैट मतलब जब आप जॉली मूड में होते हो या समथिंग हैपेंड विथ वेरी गुड, तो हम थोड़ा सा इंजॉय करते हैं, तो उसने हैट को हाथ में स्विंग करते हुए वो चला गया. दे प्लान टू मैरी इन द स्प्रिंग एट द फर्स्ट साइन ऑफ स्प्रिंग वॉल्टर सेड. वॉल्टर ने सारा से कहा कि नेक्स्ट टाइम जब स्प्रिंग आएगा फर्स्ट टाइम, और जब हमें स्प्रिंग का आभास होगा, हम शादी कर लेंगे. ओके चिल्ड्रेन, नाउ आई एम गोइंग टू स्टॉप हियर. देन रिमेनिंग पेजेस ऑफ दिस चैप्टर विल कंटिन्यू ऑन द नेक्स्ट क्लास. टिल देन कीप स्टडी. गुड बाय बाय.